उसे उस वाटिका से बाहर कर दिया। चलो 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 लास्ट ईयर आया था 30 लास्ट ईयर काम जा हजरतगंज लखनऊ का परी बाबू इधर देखो, कहाँ घूम रहे हो? हाय, मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, इधर मैरी क्रिसमस। लाइट लग रही थी, लगती जा रही है कहीं कहीं अब शाम में। शाम में आवाज मिनी चलो ना मेरे फोन से कमाए गड्डी देखे जयपुर रेलवे स्टेशन। अरे कोई आ जाए कभी ये बहुत अच्छा फाउंटेन रहा होगा, जिस हिसाब से ये बना हुआ दिख रहा है। हवा महल में अब हाफ से भी कम रहा है। ये बहुत बड़ा महल था, कभी हिस्ट्री में देखेंगे तो पता चलेगा, लेकिन अब ये हाफ भी नहीं है, बहुत छोटा हो गया हवा महल। This is what inside that. तो अभी कहाँ है? कहाँ पे फोड़ दिया? पागल है, अभी यही बच रहा सबसे ऊपर वाला, और ये दोनों ही बच रहे हैं। और सब क्यों फोड़ा? इतना बड़ा पैलेस को तोड़ दिया, देखो। क्यों फोड़ा? और क्यों फोड़ा है? तुम्हारे जैसे लोग ने फोड़ा है। हवा महल फाउंटेन।
पानी तो होता है महल व्यूज मान सम्मान में कुछ कम दे सकते हैं मान सम्मान में सर 40 मिनट का ए चल ना भाई भाई बीच में क्या रुक के तमाशा करते श्री श्याम कुंड यार इसलिए है सब देखो कब लाल लाल के मामा इसके ऊपर आ जाओ हमने नहाया है ये दूसरा वाला से आप ये कुछ ऐसा है और इसमें मैं पहले 2 साल पहले जा चुका हूं। ये पूरा सेट वगैरह बना
ये है श्याम चौराहा। कौन सी दिख रही है? हाँ पानी पानी हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आप सब भी कमेंट में बताइएगा कि आप सब कैसे हैं। आप सब बताएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। एक बार पहले विश कर चुकी हूँ, अब दोबारा विश कर रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मुल्तानी मिट्टी क्रंच गोइंग टू और क्रंची वर्ड, यही मेरे चैनल है और इसी को सब्सक्राइब करिए। तो वाइट ब्रोकन है, इसी का ही सॉलो बना रही हूँ। मेरे पास स्टॉक अब ज़्यादा है नहीं, कुछ ही है, तो उन्हीं का ही चल रहा है वीडियो। सब्सक्राइबर भी 500 नहीं हुए हैं और अप्रैल में 1 साल हो जाएगा मेरे चैनल को। ग्रो कर नहीं रहा है तो वीडियो कम ही बना रही हूँ, मूड नहीं होता है, ऑफलाइन खाती रहती हूँ। ठीक है, कुछ सब्सक्राइबर हैं मेरा वेट करते हैं, तो उन्हीं के लिए कभी कभी वीडियो अब डाल दे रही हूँ। रोज़ अब डालने का मन नहीं होता बनाने का, तो इसी का ही सवाल है। एंजॉय करिएगा। बहुत हार्ड है। बहुत अच्छा टेस्ट है, वाइट क्रीमी, लेकिन हार्ड है। क्योंकि हार्ड है, ज़्यादा ये टूट नहीं पा रहा है।
बहुत अच्छा टेस्ट है, क्रीमी टेस्टी और लेकिन हार्ड क्रंची है ये। इतना बचा है ये। अब इसको मैं वीट करके ही क्रंच करूँगी, स्वेलो करूँगी। ऐसे मुझे स्वेलो हो नहीं पाएगा, बहुत हार्ड है। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। टेक केयर, बाय।